पंचगांव कैफे तो निकल लिया हमें। मैं पंजी राता नू नीचे उतरना अपन, सर्विस रोड पर उतरना अपन। आगे उतरा सर्विस रोड पे, याडे नीचे उतरा आगे ते याडे तो उतार ले। पीछे तो ले मैं यहाँ तो है। डाला उतार ले। भाई भाई दिक्कत देखो कितने कितनी आ रही। आ जाओ
है? फिर आना कहाँ से पड़ेगा अगर हमने उस साइड तो आना हो? अरे अरे छोरे थे, वो छोरे नहीं खड़े थे, बनाऊ तो पूछे नाट के। चलो भाई दिक्कत है, दिक्कत आ रही है। ये भी दिखाऊंगा तुमने रिएक्शन। छींटे लग जाएंगे इस पे, छींटे लगेंगे इस पे, आप ले लो।